क्रॉस ब्रीड में है, बीटल ना है बकरी। बीटल है? बीटल ना ना, बीटल नहीं है, क्रॉस ब्रीड में है। दूध भी इसका अलग तरह का रहता है। हाँ, दूध भी पूरा होता है बकरी का। ये पता कहाँ का है नस्ल? पंजाब का नस्ल। पंजाब वाला है। हाँ, ये आया होगा कहाँ से पता है? राकेश के यहाँ से आया होगा, महुआ वाला। हाँ, ये क्वालिटी वही मंगेबे करता है। लगभग 400 रुपये किलो दिया होगा ये। पूछे ना, इसमें से कथा लेके हम पता ना पूरी प्रजातिया से तैयार करता है। कहाँ गलखिन है? कहाँ थे? कल का बोलबा हमका। कहियो विजय भाई आयल हथिन।